आज क्या पकड़। तो हेलो गाइस, मैंने संध्या आरती कर ली है शाम की, संध्या की मतलब। तो और एक दिया जला दिया है सरसों का गीत पे। खाने में बनाया बहुत कुछ। ये है सोयाबीन बड़ी और इसमें राइस आज कुकर में बनाया है, और इसमें बनाया है आलू की सब्जी है, वो लंच उसमें दिखाऊंगी। मॉर्निंग गाइस, आज भाई दूज है तो हैप्पी भाई दूज सबको। और मेरा भाई नहीं आ रहा है, इतनी भीड़ होती है ना यूपी में, हमको पता नहीं है, बहुत ज़्यादा। तो फिर इससे अच्छा है तू घर पे रहे, तू सेफ रहेगा, नहीं जाने की जरूरत है, कहीं नहीं आने की जरूरत है। आज डोसा डोसा तो अकेले घूमने में लगा हुआ है शिवांश। मसला बन जाएगा, तो कोई सपना देखने की कोशिश ही नहीं करेगा।